हेलो गाइस, आज मैं बनाऊंगी लस्सी। तो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं डालूंगी दही। तो मैंने 8 चम्मच दही डाला है और मैं इसके अंदर डालूंगी चीनी। तो मैंने 5 चम्मच चीनी डाल दी है। अभी हम लोग करेंगे मिक्स। मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी हम लोग करेंगे ग्राइंड। और ये हम लोग कर रहे हैं ग्राइंड। मैंने ग्राइंड कर लिया है। अभी मैं इसको एक बार फिर से चम्मच से मिक्स कर दूँगी।